तुम्हें पता है आजकल कोई बॉयफ्रेंड अपनी गर्लफ्रेंड के साथ अपना मोबाइल पासवर्ड भी शेयर नहीं करता, लेकिन मैंने अपने लैपटॉप अपने मोबाइल की सारी इंफॉर्मेशन तुम्हारे साथ शेयर की, सो यू नो एवरीथिंग अबाउट मी। लकी गर्ल। कुछ ऐसा भी जानती हूँ जो तुम्हारे मोबाइल या लैपटॉप में नहीं है। जैसे कि तुम सोते हुए खराटे लेते हो। व्हाट रबिश, मैं खराटे नहीं लेता हूँ। तुम लेते हो। मैं नहीं लेता हूँ। तुम लेते हो।